एक बार हाई कोर्ट के एक जज की गाड़ी सुनसान रास्ते में रात के समय खराब हो गई। जज ने गाड़ी से उतरकर देखा तो पास में एक घर दिखाई दिया। जज ने उस घर की डोर बेल बजाई। घर के अंदर से एक महिला निकली और बोली, जी क्या काम है? जज बोला, जी मैं हाई कोर्ट का जज हूँ और मेरी गाड़ी खराब हो गई है, यहाँ कोई मैकेनिक मिल सकता है? महिला बोली, मैकेनिक तो सुबह यहाँ से 10 किलोमीटर दूर जाकर मिलेगा। जज बोला, यहाँ रहने के लिए कोई कमरा मिलेगा? महिला बोली, जी नहीं, यहाँ कोई कमरा नहीं है और मैं यहाँ अकेली हूँ। जज बोला, क्या आप मुझे यहाँ रहने देंगी? महिला बोली, क्यों? जज बोला, क्योंकि मैं हाई कोर्ट का जज हूँ। महिला बोली, लेकिन मेरे पास तो एक ही कमरा है। जज बोला, तो क्या हुआ? मैं हाई कोर्ट का जज हूँ। महिला बोली, लेकिन मेरे पास तो एक ही बेड है। जज बोला, तो क्या हुआ? मैं हाई कोर्ट का जज हूँ। महिला मान जाती है और दोनों एक ही बेड पर एक दूसरे की तरफ पीठ करके सो जाते हैं। सुबह जब जज उठता है तो महिला उस वक्त मुर्गियों को दाना डाल रही होती है। जज पूछता है, कितनी मुर्गियां पाली हैं आपने? महिला, जी 20 मुर्गियां और 30 मुर्गे। जज